सांस लेने में दिक्कत, खांसी, बुखार, नज़ला, ज़ुकाम या खराब गले जैसी सूरत हाल में आधा लीटर नीम गर्म पानी में 1 चम्मच पल्मोनोल शामिल करें और मुतासरा जानदारों को पीने के लिए दें। चिकन्स की तादाद और रोज़ाना 8 घंटों में जितना पानी इस्तेमाल होता है उसी हिसाब से पल्मोनोल सिरप और पानी की मिकदार रखें। अगर परिंदे 8 घंटों में 1 लीटर पानी पीते हैं तो इसे 1 लीटर ताज़ा साफ पानी में 2 चम्मच पल्मोनोल शामिल करें। तसल्ली बख्श मिक्सिंग के बाद मुतासरा बर्ड्स को दें। लगातार 4 दिनों तक पानी और पल्मोनोल का आमेज़ा जानदारों को पिलाएं।